नमस्कार अपनारा देखें न्यूज निर्भीक और ये मुहूर्त सब बड़ खबर नहीं उपस्थित हमें शरण सुंदर दास प्रयात हलन स्वामी अग्निवेश गतकाल शुक्रवार सन्ध्य समाजकर्मी स्वामी अग्निवेश प्रयात बयस 81 बचर दिल्लर इन्स्टिट्यूट अफ लिभार एंड बिलियरी सायन्से लिभार सिरोसिस चिकित्सा चलती एकाधिक अंग विकल हवाय भेंटिलेटरे छिलेन शुक्रवार सन्ध्या 6টায় হৃদরোগে আক্রান্ত হয়ে তার মৃত্যু হয় আইনজীবী তথা সমাজকর্মী প্রশান্ত ভূষণ টুইটারে লিখেছেন দুবছর আগে ঝাড়খণ্ডে বিজেপি আরএসএস তাকে পিটিয়ে মারতে চেয়েছিল তখনই লিভার ক্ষতিগ্রস্ত হয় তার 2018 সালে পাকুড়ে একটি সভায় যোগ দিতে গিয়ে উগ্র হিন্দুত্ববাদীদের হাতে আক্রান্ত হয়েছিলেন স্বামী অগ্নিবেশ অগ্নিবেশের জন্ম অন্ধ্রের শ্রীকাকুলামে 1939 সালের 21 সেপ্টেম্বর সন্ন্যাসপূর্ব নাম ছিল তার ভেপা শ্যাম রাও আইন ও বাণিজ্যের ডিগ্রি নিয়ে কলকাতার সেন্ট জেভিয়ার্স কলেজে ম্যানেজমেন্টের শিক্ষকের পদে যোগ দিয়েছিলেন তিনি সুপ্রিম কোর্টের প্রাক্তন প্রধান বিচারপতি সব্যসাচী মুখোপাধ্যায়ের জুনিয়র হিসেবেও কিছুদিন কাজ করেছেন সুন্দর বাংলা বলতে পারতেন 28 বছর বয়সে চাকরি জীবন পিছনে ফেলে সামাজিক কাজকর্মেই পুরোপুরি মন দিয়েছিলেন আর্য সমাজের নীতির ভিত্তিতে আর্যসভা নামে একটি রাজনৈতিক দল গঠন করেছিলেন হরিয়ানার বিধায়ক হন তিনি সাম্প্রদায়িক বিরোধী আন্দোলন দুর্নীতি বিরোধী আন্দোলন ভ্রূণ হত্যা রোখা মাওবাদী দমন অভিযানের জেরে সাধারণ গ্রামবাসীদের দুর্দশা দূর করার মতো বিষয় নিয়েই কাজ করেছেন আজীবন 1970 সাল নাগাদ আর্যসভা নামে একটি রাজনৈতিক দল গঠন করার পর থেকেই স্বামী অগ্নিবেশ প্রকাশ্যে উগ্র হিন্দুত্ববাদের তীব্র বিরোধিতা শুরু করেন এর জন্য আরএসএস এবং বিজেপির কর্মীরা বহুবার তাকে শারীরিক হেনস্থা করেছেন রাঁচিতে স্বামী অগ্নিবেশকে লাঠি পাথর ইত্যাদি দিয়ে বিজেপির কর্মীরা আক্রমণ করেছিল বলে অভিযোগ 2018 সালের সেই ঘটনার পর থেকেই তিনি অসুস্থ হয়ে পড়েছিলেন বলে অভিযোগ বিজেপি তথা কট্টর হিন্দুত্ববাদের বড় সমালোচক ছিলেন বলে প্রাক্তন প্রধানমন্ত্রী অটল বিহারী বাজপেয়ীর শেষ যাত্রায় গিয়ে কট্টরপন্থীদের হাতে আক্রান্ত হয়েছিলেন তিনি সেখানে গাড়ি থেকে নামার সঙ্গে সঙ্গেই তাঁর উপর চড়াও হয় হিন্দুত্ববাদী সংগঠনের কয়েকজন সদস্য 2011 সালে সমাজকর্মী আন্না হাজারের পাশে দাঁড়িয়ে লোকপালের দাবিতে কংগ্রেস সরকারের বিরুদ্ধেও আন্দোলনে নেমেছিলেন তিনি কিন্তু মনমোহন সরকারের মন্ত্রীদের সঙ্গে যোগাযোগ জারি রাখার জন্য রাজনৈতিক চাপে পড়ে আন্দোলন থেকে সরে আসতে হয় তাকে ভ্রূণ হত্যা বিশেষ করে কন্যা ভ্রূণ হত্যা এবং নারী মুক্তি সহ বহু আন্দোলনে সামিল ছিলেন স্বামী অগ্নিবেশ 1977 সালে হরিয়ানা বিধানসভায় নির্বাচিত হয়েছিলেন তিনি সাথিও কাল ভি আমনে পূজা স্থল কে বারে মে কাফি বিস্তার সে চর্চা কি থি অর আপকে কুছ সওয়ালো কা জবাব ভি দিয়া থা मैं आज इस बात को और गहराई में ले जाना चाहता हूं, बुनियादी सवाल उठाना चाहता हूं। उससे पहले ये स्पष्ट कर दूं कि पूजा स्थल और धार्मिक और ये सब चीज़ें बहुत ही संवेदनशील होती हैं और भावनाओं से जुड़ी हुई होती हैं। मेरा विचार किसी की भावनाओं को जरा भी कोई ठेस पहुंचाना नहीं है। मैं जो बातें कह रहा हूं उसको आप अपने बुद्धि विवेक और तर्क की कसौटी पर कस के और उसकी समीक्षा स्वयं कीजिए। मैं यदि गलत कह रहा हूँ तो मुझे सवाल लिख के भेजिए, मैं कोशिश करूँगा समाधान करने का। और हम सब मिल करके सोचें कि आज से 3000 साल पहले तो कोई इस तरह के पूजा स्थल थे ही नहीं, न मंदिर थे, न मस्जिद थे, न गुरुद्वारे थे, न चर्च थे। तो क्या 3000 साल पहले कोई लोग ईश्वर की परमात्मा की उपासना नहीं करते थे? ये सब जब से ये संगठित धर्म ऑर्गेनाइज्ड रिलीजन्स इंस्टीट्यूशनलाइज्ड रिलीजन्स आए, जूइज्म आया, जुडेइज्म, फिर क्रिश्चियनिटी आई, फिर इस्लाम आया और फिर हिंदुओं में भी आपस में होड़ लगी कि हम और ज़्यादा से ज़्यादा बना दें पूजा स्थल। तो ये सारी की सारी चीज़ें पिछले 3000 साल की देन है। 3000 सालों में पूरी दुनिया के अंदर इन लोगों ने जो कुछ अंधविश्वास और एक तरीके से रूढ़िवादी चिंतन को बढ़ावा दिया, इस रूढ़िवादी चिंतन को अंधविश्वास पर आधारित इन सारी चीज़ों को जब तक हम तर्क के द्वारा एक रीजनिंग एक रैशनलिटी के द्वारा बाहर नहीं निकालेंगे
तब तक हम इसके शिकार बनते रहेंगे और ये दुनिया इसी तरीके से गलत रास्ते पे जाती रहेगी। अब सरकार ने फैसला कर दिया कि खोल दो, तो हम सब लग गए खोलने के लिए, मंदिरों को, मस्जिदों को, गुरुद्वारों को। बहुत से लोगों ने तो स्वतः ही फैसला कर लिया, बहुत अच्छा किया कि नहीं अभी हमें नहीं खोलना, तो बहुत अच्छी बात है। लेकिन आप पटना स्टेशन के बाहर जाएंगे तो एक बहुत बड़ा हनुमान जी का मंदिर है और वहाँ की भीड़ आपने देखी होगी, कितनी भीड़ हो रही है। क्या वहाँ कोरोना से बचाव होगा या कोरोना की तरफ और बढ़त होगी? इसी तरह कालका जी का मंदिर है दिल्ली में, यहाँ का भी सीन आपने देखा होगा, किस तरीके से लोग एक एक करके दूसरी जगह तीसरी जगह इन मंदिर मस्जिदों के बीच में अपनी आने जाने की चीज़ें बढ़ा रहे हैं। और इससे बहुत बड़ा खतरा, अंधविश्वास और रूढ़िवाद तो अलग है, कोरोना का संकट भी बढ़ता जाएगा। बाकी मॉल वगैरह भी खोले वो भी जरूरी नहीं था, उसकी भी ऐसी कोई एसेंशियल सर्विसेज में नहीं आती। लेकिन आज हम केवल और केवल पूजा स्थल, प्लेसेस ऑफ वर्शिप, इसके बारे में कुछ गहराई से सवाल करेंगे। मुझे विश्वास है कि आप लोगों में बहुत से लोगों ने, हमारे बहुत अच्छी एक फिल्म आई थी ओ माई गॉड OMG देखी होगी, नहीं देखी तो कहीं से ले करके यूट्यूब पर या कहीं से उसको जरूर देखिए। उसने पूरी तरह खोल खोल के रख दी है इन सारे देवी देवता, पूजा स्थल, मंदिर मस्जिद सबकी, और हंसते हंसते आप रोट पोट भी हो जाएंगे और साथ ही आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसके बाद एक फिल्म आई PK, और PK में और ज़्यादा सफाई से इसकी समीक्षा की गई। तो ये सारी चीज़ों को हम PK को देखते हैं, हंसते हंसते हॉल के बाहर आ जाते हैं, सोचते क्यों नहीं उसके ऊपर कुछ परिवर्तन अपने अंदर क्यों नहीं करते। अंदर परिवर्तन नहीं करेंगे सोच में, मानसिकता में, तो क्या लाभ होगा? आइए हम लोग इस कड़ी को आगे ले जाएं कि पूजा स्थल जिसे हम कहते हैं वो कौन बनाता है? हम बनाते हैं, कारीगर बनाता है। किस चीज़ से बनाता है? ईंट, चूना, पत्थर, गारे, सीमेंट से बनाता है। और हम देख रहे हैं कि इसी को हम पवित्र कह देते हैं, बहुत पवित्र से पवित्रतम बता देते हैं। इसमें कोई मांस का टुकड़ा डाल दे तो, शराब डाल दे, सिगरेट पी करके टुकड़ा डाल दे तो हम झगड़ा करने को तैयार हो जाएंगे। और वो जो मंदिर हम बनाते हैं वो तो हो गया पवित्र, और ये जो मंदिर हमें मिला है, जो शरीर रूपी मंदिर है, आत्मा और हमारा हृदय पूरा का पूरा, बुद्धि विवेक मस्तिष्क, ये जो हमें मिला है 100 ट्रिलियन सेल का बना हुआ शरीर, इसकी पवित्रता को कभी आपने सोचा? और मैंने जैसे पहले कहा था कि दुनिया के सारे पवित्रतम मंदिरों को एक जगह इकट्ठा कर लो और अपने आप से ये पूछो कि उनकी तुलना में आपका ये शरीर रूपी मंदिर, इसको सृष्टिकर्ता परमात्मा ने खुद बना के आपको दिया, अल्लाह ताला ने दिया, गॉड ने दिया, और वो स्वयं मौजूद है अंदर, ये ज़्यादा पवित्र है या बाहर वाला? और आपका दिल दिमाग कहे कि नहीं ये ज़्यादा पवित्र है, तो फिर मैं आपसे सवाल पूछूंगा, इसके अंदर जब आप मांस के टुकड़े काट काट के डालते हैं, इसके अंदर शराब की बोतल उड़ेलते हैं, इसके अंदर सिगरेट के पैकेट उड़ाते हैं, तो क्या आप इसको अपवित्र नहीं कर रहे? कभी सोचा आपने कि इस पवित्रतम मंदिर को, जो एक परमात्मा ने आपको अमानत के रूप में दी थी, यह आपका अपना नहीं है, अमानत के रूप में आपको दी थी, आप इस अमानत में खयानत कर रहे हैं उसके साथ?